ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपने बच्चे को दूध पिलाती है? आपका ऑप्शन है ए कबूतर, बी कोयल, सी उल्लू, डी चमगादड़। इस प्रश्न के लिए आपके पास 5 सेकंड का समय है। अगर आप एक सच्चे देशभक्त हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिलहाल इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी चमगादड़।